जय श्री श्याम। आप सभी को आप सबका स्वागत है हमारे चैनल माय एंड मसाले में। हमने बनाए हैं आंवले के लड्डू। तो में आंवले के लड्डू खाने में फ़ायदेमंद है, हमारी स्किन के लिए, त्वचा के लिए और बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसकी रेसिपी बनाते रहें, तरह तरह के इसके मुरब्बा बनाएं, अचार बनाएं, लौंजी बनाएं, हर चीज़ बनती है इसकी। और हमने लड्डू बनाए हैं, इनको बनाएं, ट्राई करें। देखिए कैसे बनाए हैं हमने ये आंवले के लड्डू। जिसके लिए लिए हमने 1 किलो आंवला। इनको धो के हमने साफ कर लिए हैं और इसको हम इससे कसेंगे। आंवले हमारे घिस के रेडी हैं। घिसने के बाद ये गुठली सी हम निकाल के बाहर फेंक देंगे और ये घिस के इस तरह से हो गए। अब हम बनाएंगे इनके लड्डू। पैन हमारा गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे हम देसी घी। घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें हम ये अपने ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। हल्के से इनको रोस्ट करेंगे। ये हमारे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, इनको हम बाहर निकाल लेते हैं। बादाम भी चटक गए हैं। जो हमने आंवला कसा था वो हम इसमें डाल देंगे। इसको भी हम घी में फ्राई करेंगे थोड़ी देर तक। जो ये घिसा हुआ आंवला है इसको हम घी में फ्राई कर रहे हैं। इसके अंदर जो पानी जूस सा होता है उसको थोड़ा सा सुखाएंगे। उसके बाद हम बाकी का सामान इसमें डालेंगे। गैस को हमने मीडियम कर दी एकदम। और इसका आंवले का देखो कलर चेंज हो गया है, ये अच्छे से ड्राई हो गए हैं। इसके अंदर का पानी था वो जल चुका है। जो हमने ये बादाम और काजू को रोस्ट करके रखे थे ये इसमें हम डाल देते सारे। और इसमें डालेंगे इसकी जान, ये है गुड़ की शक्कर। ये भी बहुत हेल्दी है, ये हमारे को नुकसान नहीं देगी। इसमें गर्म है सर्दियों में। इसमें डालेंगे ये 250 ग्राम थी, 1 कटोरी। 250 ग्राम इसमें डालेंगे। मीठा अपने हिसाब से डालें, कम खाते हो तो कम डालें। ये हमने पूरा 1 पाव डाल लिया है। अब इसको अच्छे से इसमें मिला के मिक्स कर लेंगे। गैस को कर देंगे बंद। और ये लिया है हमने नारियल का बुरादा 1 कटोरी। इसको हम इसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स करके वो बनाएंगे इसके लड्डू। इसमें डालेंगे 2 चम्मच खोया। ये ऑप्शन है, आपकी मर्जी है डालें या ना डालें। हमारे पास था तो हमने डाल दिया। अब इसको मिक्स करेंगे अच्छे से सारी चीज़ों को। लड्डू हमारे बनके रेडी हैं। बनाइए और ट्राई करिए और हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें।